बरसात की रात गांव के पास नदी का पानी अचानक बढ़ गया। सभी लोग घरों में बंद थे। तभी मोहन ने देखा कि पानी खेतों की तरफ तेजी से फैल रहा है। वह अपनी नाव लेकर निकला और बहते मवेशियों व फंसे बच्चों को बचाने लगा। बीच में नाव पत्थरों से टकराकर फट गई, लेकिन उसने तैरकर सभी को सुरक्षित किनारे पहुंचा दिया। अगले दिन गांव वालों ने उसकी बहादुरी का सम्मान किया और उसे गांव का रक्षक नाम दिया। पार किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।